अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं गज़नफ़र इकबाल चैनल मोबाइल रिपेयरिंग के साथ। सबसे पहले आप हमारा चैनल जो है सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियोस को लाइक करें और हमारी वीडियोस को शेयर करें ताकि तमाम दोस्त देख सकें और समझ सकें। आज जो हम आपके लिए वीडियोस लाए हैं ये है हमारे पास सैमसंग का मोबाइल S8। इसको जो है चार्जिंग प्रॉब्लम का मसला है। इसका जो हमने सलूशन ढूंढा है वो आज हम आपको बताने जा रहे हैं। इस पर स्क्रीन पे जो है आपको नज़र आ रहा होगा सैमसंग S8। इसके बाद हम आपको इसको मुख्तलिफ़ पिक्चर्स में इसकी सर्किट दिखाएंगे और देखने के बाद जो है आप हमारी मुकम्मल वीडियोस देखेंगे। इंशाल्लाह आपको मुकम्मल जंपरिंग करके दिखाएंगे कि इसका कनेक्शन कैसे होता है। तो ये देखें, ये है हमारे पास S8। तो ये है उसका जैक, जंपर जैक। मैं आपको क्लोज़ करके दिखाता हूँ। ये देखें, ये है जंपर जैक। यहाँ पर जो है चार्जिंग जैक जो होता है आगे अटैच होता है। इसके बाद ये आप गौर से देख लें, बल्कि आपके पास सर्किट जो होगा ज़ाहिर है वो तो आप देख ही ले रहे होंगे। तो ये जो है S8 का पिन चार्जिंग पत्ता जो होता है जो सर्किट के साथ अटैच होता है उसका ये पॉइंट है, ये वहाँ अटैच होता है। तो इसके बाद जो मेन चीज़ मैं आपको बताने जा रहा हूँ जो जिसका उसके साथ कनेक्शन है तो वो ये है। ये देखें दोस्तों, उसके पत्ते को मैंने अटैच किया है। एक मिसाल के तौर पर इसका पत्ता ये डैमेज हो जाता है तो इसका जो सलूशन हमने ढूंढा है, ये देखें चार्जिंग के जितने भी पॉइंट्स हैं वो मैंने मुख्तलिफ़ कलर में जो हैं अटैच कर दिए हैं। आपको जूम करके मैं दिखाना चाहूँगा। ये देखें, जो पहला पॉइंट्स है, जो पहले दो पॉइंट्स है इनको आपने इस तरीके से अटैच करना है। देखें, इस रजिस्टर पे लगाएं और इस एक बार लेकर आप इन दोनों पॉइंट्स पे लगा सकते हैं। देखें, थोड़ा गौर से देखेंगे इंशाल्लाह आपको समझ आएगी। और इसके बाद जो तीसरा पॉइंट है ये वाला और ये वाला, ये दोनों एक ही चीज़ें हैं। इनको आपने अटैच करना है इस रजिस्टर के साथ, इस रजिस्टर के साथ जहाँ रेड किया हुआ है इसको इसके साथ पहले यहाँ पर, फिर यहाँ पर, फिर तीसरा पॉइंट जो है और चौथा पॉइंट जो है वो ये है। ये देखें, यहाँ पर आपने अटैच करना है। इसके बाद जो है ये पॉइंट्स है तो इस पॉइंट्स को आपने इसके साथ अटैच करना है। सारी निशानदाही जो है मैंने कर दी हैं। और ये वाला जो पॉइंट है ये एक वायर इस जगह यहाँ पर लगानी है, इस जगह पर, और दूसरा जो पॉइंट्स है ये लेते हुए इस रजिस्टर पे लगाना है। ये देखें, ये इसका रजिस्टर्ड है इस पॉइंट पे। और ये वाला जो आखिरी पॉइंट्स हैं ये आपने लगाना है इस जगह पर और इससे एक और वायर निकाल के यहाँ पर लगानी है, यहाँ से, यहाँ देखें। तो ये इसका तरीक़ाकार है गैलेक्सी सैमसंग गैलेक्सी S8 की चार्जिंग प्रॉब्लम सॉल्यूशन का। तो ये आप गौर से देखें और तजर्बे करें तो इंशाल्लाह आपको समझ आ जाएगी। और आप जो है हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। थैंक यू। आज